नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मैं देव शेखावत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल डेयरी फार्मिंग में स्वागत करता हूं। हाँ दोस्तों, ये वही डेयरी फार्मिंग चैनल है जिसमें आपको यहाँ पे घरेलू नुस्खों द्वारा अपने पशुओं का इलाज कराने के उपाय बताए जाते हैं। और आपने इस चैनल को बहुत ज्यादा प्यार किया है, बहुत ज्यादा लाइक किया है। आप ऐसे ही हमें लाइक करते रहें, प्यार बरसाते रहें, यह आपका सबसे बड़ा पुरस्कार है हमारे लिए। तो दोस्तों, अभी एक पशुपालक भाई का मेरे पास में कॉल आया था और उनकी समस्या थी कि उनकी होलिस्टन फ्रीजियन जो गाय है 35 किलो दूध देने वाली गाय थी, लेकिन अचानक से हुआ क्या कि उस गाय को धांसी हो गई। यानी कि दूसरे शब्दों में अगर कहें तो खांसी या धसका भी उसको बोलते हैं, अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। तो उनकी गाय को वह खांसी हो गई। आपका कोई भी जो पशु है, यदि उसके खांसी हो जाती है तो सबसे पहला जो इफेक्ट उसकी बॉडी में पड़ता है वो ये पड़ता है कि वह पशु उदास रहने लग जाता है। दूसरा क्या होता है दोस्तों, उदास रहने के साथ में ही वो चारा और पानी पीना कम कर देता है, क्योंकि उसके गले में जो तकलीफ होती है उसके कारण उसको परेशानी होती है चारा अंदर ले जाने में। क्योंकि इसका जो सिस्टम होता है ना, मनुष्यों से अलग होता है, क्योंकि पशु जुगाली करता है और जुगाली करके उसको पचाता है। तो यहाँ जो उसका जुगाली यानी कि बागोर जिसको बोलते हैं, बागोर का सिस्टम भंग हो जाता है। तो अब जब बागोर नहीं करेगा, खाना नहीं खाएगा, पानी नहीं पिएगा, तो उसका दूध लेवल तो कम हो ही जाएगा। तो इसी तरीके से वो भाई साहब बता रहे थे कि 35 किलो से 6 से 7 किलो दूध के ऊपर उनकी होलिस्टन फ्रीजियन गाय आ गई है। तो अब मैं आपको बता रहा हूं, आपको कुछ 2-4 आइटम लेने हैं। हाँ, ये जो आइटम जो भी आप लें तो आपकी जिम्मेवारी ये बनती है कि आपको हर आइटम बिल्कुल ओरिजिनल लेना है, शुद्ध लेना है। क्योंकि जब तक आप शुद्ध या ओरिजिनल जो चीजें नहीं लेंगे तब तक ये असर नहीं करेंगी, और असर नहीं करेंगी तो इसका उल्टा असर ये पड़ेगा कि हमने जो नुस्खा आपको बताया वह काम नहीं किया। तो आपको करना क्या है, आपको लेनी है 100 ग्राम हल्दी, 200 ग्राम मुलेठी के गांठिए, मुलेठी की डंडियां आती हैं, अंगुली से मोटे साइज की आप गठियां ले लें। 200 ग्राम आपको मुलेठी की गठिया लेनी है। साथ में ही आपको लेना है 500 ग्राम गुड़। तो अब इनको क्या करना है, जो मुलेठी की गठिया हैं और जो हल्दी की जो गठिया है, अगर आप गठिया लेके आते हैं तो उनको ईमान दस्ते में या ओखली मोसली में अच्छे से कूट लें। कूट करके मिक्सी में ग्राइंड करके उसको बारीक पाउडर बना लें। और पाउडर बनाने के बाद में ये एक पाउडर बन जाता है। पाउडर बनाने के बाद में आप उसको गुड़ के साथ में मिक्स करके उसके लड्डू बना लीजिए। 6 लड्डू बना लीजिए, 1 लड्डू सुबह, 1 लड्डू शाम को। ये आपको 3 दिन देना है। और दूसरा आपको करना क्या है, एक हमारे जंगल में खरपतवार के रूप में एक पेड़ होता है, उसका नाम होता है अड़ूसा। मैं आपको यहाँ उसकी तस्वीर भी दिखा देता हूँ, जिसको बहुत से प्रदेश जगह के हिसाब से बांसा भी बोला जाता है, छोटा बांसा, जिसमें व्हाइट कलर के फूल आते हैं। इस अड़ूसा के पत्ते आपको लेने हैं, लगभग 100 ग्राम पत्ते आपको लेकर के, और आधा किलो पानी के अंदर उसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए। बॉईल करके ठंडा करने के बाद में अपने पशु को यह 3 दिन तक इसका पानी छान करके पिला दीजिए। तो आपको आश्वस्त करता हूं, अगर आपने ये नुस्खा अपना लिया तो आपका पशु 3 दिन के अंदर खांसी, धांसी और धसके से बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा। उसके पास ये बीमारी खड़ी भी नहीं रहेगी। तो दोस्तों, डेयरी फार्मिंग में हम इसी तरह के नुस्खे बताते हैं। आपको यदि ये वीडियो अच्छी लगी तो अधिक से अधिक इसको दोस्तों को शेयर करें, ताकि उन भाइयों को भी इसका लाभ मिल सके। दूसरा, आप में से अगर कुछ मित्र नए हैं जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर हम हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के अंदर नए टॉपिक को लेकर के। तब तक सभी भाइयों को राम राम। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, फिर मिलते हैं डेयरी फार्मिंग चैनल के अंदर।